आपको क्या फायदा मिला वही आप बोलिए सर। हाँ, ये सेल्फ केयर है। ये सेल्फ केयर में अपने जो है किसी दुकान से गया था लेने के लिए, तो उन्होंने बोला कि ये बच्चे को दीजिए और बच्चा आपका जो है खांसी से ये होगा। उसको एक ही फाइल में नहीं, आधा फाइल दिया था, उसका सारा प्रॉब्लम दूर हो गया। उसके बाद मैंने अपने पिताजी को दिया जिसकी उम्र 84 साल है अभी, और उन्होंने 2 खुराक लिया और बोला कि अब जो है हमारा खांसी कम हो गया। और मैं खुद जो है वो एक मना क्या बोलते हैं पर्सन हूँ जो कि इसको मुझे सांस में प्रॉब्लम है, धूप धुआं धूलकन एलर्जी है मुझे, और सारा मतलब कि ये एक बार ले लेता हूँ 1 चम्मच और फिर हमको जो है 10 दिन 20 दिन मतलब महीनों जो है दिक्कत नहीं होती है। ये सेल्फ केयर जो आपका प्रोडक्ट है, कफ सिरप। सेल्फ केयर कफ सिरप। सर अभी देवघर में है जी, मैं अभी देवघर में हूँ। मैं आईटी देखता हूँ, बैंक ऑफ महाराष्ट्र का आईटी का ये हूँ, तो वो आईटी हमारा ये है। और मैं ऐसे एक्चुअली यहाँ रहता हूँ, वर्क करता हूँ, लेकिन हमारा घर मुंगेर डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, असरगंज के पास। और कुछ सर? सर जी ये कप सिरप है। सर जी ने हमारे इनका रिस्पांस दिया और काफ़ी ऐसा रिस्पांस इनको सांस में अपने माँ पिताजी और बच्चे को अपने पर यूटिलाइज किए हैं। और मैं अक्सर कहना चाहता हूँ, नहीं वो 84 साल के थे, वो इनके पिताजी सर के हिसाब से कि उनके पिताजी की उम्र 84 साल की थे और वो पक्का 100% यह प्रोडक्ट को मार्केट में उछाल आने की तैयारी हो गई है। और यह हमारे सर जी के द्वारा भी की गई है, ताकि अब हम लोग भी लोगों को ऐसे लोगों को वीडियो लोगों को दिखाया जाए कि यह प्रोडक्ट बहुत 100% गुड है। ये सर मैं अभी पैदल चलकर 5 किलोमीटर पैदल चलकर यहाँ पर आकर लिया हूँ, जबकि मुझे काफ़ी सारे प्रोडक्ट और बहुत सारे सिरप जो है मार्केट में, जिनका मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ, वो दिया जाता है, लेकिन कोई रिस्पांस नहीं मिलता है। इससे मुझे जो रिस्पांस मिला है उसके लिए मैं सेल्फ केयर को धन्यवाद।